माशाल्लाह बड़े प्यारे हैं नाजरीन। सियालकोट की बर्ड मार्केट में आपको ऐसे बर्ड मिलते जाएंगे। नगर तो सियालकोट आए ने भाई मुर्गा लेना से, मुर्गे की साह चेक करो, बेहतरीन चीज है। क्या बात क्या बात है। हूं एदा जाके ब्याह करवाओगे? तो नाज़रीन आज हम आपको बर्ड मार्केट दिखा रहे हैं। ये देखें जी कुकर शुकर सेल हो रहे हैं। ये कुछ लोग जा रहे हैं, कुछ बना रहे हैं। ये दूसरी तरफ आ चुके हुए हैं। ये देखें जी, आया है रश चेक करें जी। ये देखें वो भाई बार बार आ जाते हैं। लेफ्ट साइड जी ने पैसे नहीं दिए मेरे को। नाज़रीन लेफ्ट साइड में ये भी सेल हो रहे हैं, ये भी सेल हो रहे हैं। प्लीज के उठवाने के बावजूद भी इधर रश पड़ा हुआ है। ये डीलिंग हो रही है सारी। डीलिंग होने के बाद ये चेक करें जी सराजी कबूतर नीचे चेक करें कितने खूबसूरत। इधर ये जी इन्होंने खरीद लिए। खरीदे जे हाँ जी किने किने दा 2300 ਦਾ ਜੇ अच्छा 3300 ਦਾ ਜੇ ਭਾਜੀ 2500 ਦਾ ਜੇ। ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਨਸਲ ਹੈ? ਤਿੰਨੇ ਸੀਲ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਨਸਲ ਵਗੈਰਾ? ਇਹ ਜੇ ਮੀਆਂ ਵਾਲੀ ਦੀ ਨਸਲ ਦੀ। अच्छा ਇਹ ਮੁਸ਼ਕੀ ਜੇ ਬਰਾਊਨ ਘੋੜੀ ਦੀ चीनी है। थोड़ा पीछे बैक कर लो। तो सियालकोट तो केरी जगह आए हो तुसी? म्यानेपुरे तो है जी। म्यानेपुरे तो अपने लग ठीक हो गया। तो की ये पुलिस ते ढांदी भी है सारा कुछ? ए साडी सवेरे पहले दफा आया मैं। चलो ये आपने कितने के सेल करने हैं? 7000 के। ये कौन सी ब्रीड है कॉकटेल में? कॉकटेल कॉमन रेड आई। कॉमन रेड आई। रेड आई 7000 के ब्रीडर पेयर है। हाँ जी ब्रीडर पेयर। तो सियालकोट से ही आप? हाँ जी सर। पहले भी आते हैं सेल करने के? पहली दफा आए? पहली दफा भाई आते हैं पहले। ठीक हो गया। माशाल्लाह बड़े प्यारे हैं नाजरीन। सियालकोट की बर्ड मार्केट में आपको ऐसे बर्ड मिलते जाएंगे। बहुत शुक्रिया भैया। दुनिया ठीक है सर। किन्ने दा ले आई के बेचना है? 2000 केड़े इलाके दा? नगर तो सियालकोट आए ने भाई मुर्गा लेना से, मुर्गे की साह चेक करो, बेहतरीन चीज है। क्या बात क्या बात है। चौक रख रहे हो? एदी उम्र कितनी होनी है? तो 2 साल। हुण एदा जाके ब्याह करवाओगे? हां बहुत शुक्रिया। अज नहीं यार रोक ये भी हम लेफ्ट साइड पे आ चुके हैं। ये चेक करें जी, ये बेचारे जा रहे हैं। ये चेक करें, चैंपियन इज ऑलवेज चैंपियन। ये सियालकोट की